हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल इट्स माई लाइफ आरवी में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एक ऐसे बजट माइक्रोफोन के बारे में बात करेंगे जो मैक्सिमम यूट्यूबर यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे हाथों में बोया का माइक्रोफोन है और यही है वो माइक्रोफोन जो यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं। तो इस माइक को मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया था और अगर आप इसको बाय करना चाहते हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके इसका लिंक को आप क्लिक करके जाके देख सकते हो वो माइक। और इसका प्राइस अभी फ़िलहाल थोड़ा कम है, 800 समथिंग में है और मैंने इसको लिया था 799 में। इसका प्राइस थोड़ा अभी कम हुआ है, हालांकि अभी ऑफ़र भी है, शायद कम हो सकता है और आगे भी। और इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं अनबॉक्सिंग करने से पहले कि यहाँ पे और क्या क्या दिया गया है, इसका स्पेसिफिकेशन क्या क्या है। ठीक है, तो इसमें सबसे नीचे में आप देखिए यहाँ पे लिखा है कंपेटेबल विथ। यहाँ पे कुछ इमेजेस दिया गया है। फ़ोन में भी कंपेटेबल है, टैब में है, लैपटॉप में है, आपका कैमराज में भी ये कंपेटेबल है। तो ये कैसे यूज़ होता है वो सब हम आगे देखेंगे। और यहाँ पे कुछ फीचर्स दिया गया है और स्पेसिफिकेशन इसका डिटेल यहाँ पे दिया गया है और इसके अंदर क्या क्या इंक्लूड है वो भी नीचे लिखा गया है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे एक बोया का पाउच मिल रहा है जो कि रेक्सिन का है और उसके अंदर ये माइक और उसका एडाप्टर और कुछ है इसके अंदर और कुछ पार्ट्स है जो कि यहाँ पे हम लोग देखे हैं। यहाँ लिखा हुआ है इंक्लूड्स क्लिप बैटरी जो कि LR44 का है, फॉर्म विंड स्क्रीन है और 1:4 का एडाप्टर भी है। ठीक है, तो हम इसको साइड कर लेते हैं। और कुछ है क्या इसके अंदर? हाँ, और इसके अंदर ये मैनुअल है जो कि आपके लिए आसानी होगा अगर इसको आप पढ़ लोगे और देख लोगे, ओवरलुक करके अगर आप शुरू करोगे। अगर आप इसको पहली बार यूज़ कर रहे हो तो ये बेटर रहेगा कि आप इसको देख लें। और ये उसका वारंटी कार्ड है शायद, हाँ वारंटी कार्ड है। ठीक है, और देखा जाए तो ये काफ़ी सिंपल है यूज़ करने के लिए, बट अगर आप पहले यूज़ नहीं किए हो तो मेरे ख्याल से इसको देख लेना बेहतर होगा, क्योंकि बैटरी लगाना और क्या क्या इसका प्रॉब्लम्स हो सकता है या टिप्स नोट्स क्या क्या है वो जानने के लिए आप ये फॉलो कर सकते हो। ठीक है, तो इसके अंदर क्या क्या है हम लोग अभी मैनुअली देख लेंगे ओपन करके। तो ये है 1.4 मतलब 1:4 का एडाप्टर। इसको साइड करते हैं, ये कुछ काम नहीं है। अभी हम लोग अगर मोबाइल में यूज़ करेंगे या कैमरा में भी यूज़ करेंगे तो कहीं पे भी ये जैक काम नहीं करेगा, तो इसको अभी हम लोग को ज़रूरत नहीं है, इसको साइड कर लेते हैं। ठीक है, और ये है फॉर्म जो कि हम इस माइक में लगाएंगे। ये फोम विंड स्क्रीन है और इसको लगाने से क्या होगा कि आसपास का जो हवा है वो इसको फिल्टर करेगा और हम लोग का वॉइस को क्लियरिटी लाने के लिए मदद करेगा। ठीक है, तो हम इसको यहाँ पे लगाना है। ठीक है, ऐसे ज़्यादा ज़ोर से मत ढकेलिएगा, नहीं तो ये फट सकता है, थोड़ा डेलिकेट है। ओके, नेक्स्ट ये बैटरी है LR44 और ये भी बहुत दिन तक चलेगी ये बैटरी, ऐसे 5-6 महीने तक ये आराम से काम आ जाएगा इसका। क्योंकि ये बैटरी अगर आप यहाँ पे यूज़ करते हो, ये हमेशा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ओनली आपके कैमरे में यूज़ होगा। जब आप DSLR में लगाते हो तब ये यूज़ आएगा, नहीं तो यहाँ पे एक बटन है ऑफ़ का, आप उसको ऑफ़ करके स्मार्टफोन में यूज़ कर सकते हैं और वो बैटरी का जो कंजप्शन है वो नहीं होगा। आप बैटरी निकाल के भी यूज़ कर सकते हो स्मार्टफोन में, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। बट अब जब कैमराज में जैसे DSLR में यूज़ करना होगा तो आप वो बैटरी लगाना पड़ेगा। ठीक है, और यहाँ पे और एक चीज़ है जो कि है क्लिप, लेपल क्लिप, और ये हम यहाँ पे लगाएंगे यहाँ पे, ताकि हम जब वीडियो बना रहे हैं तो हम इसको अपना शर्ट का कॉलर में लगा के या टी शर्ट का कॉलर में लगा के हम लोग क्लिप कर सकते हैं और ऐसे। ठीक है, ये लगाने के बाद आपको हाथ में पकड़ने की ज़रूरत नहीं है, बेफिक्र होकर आप अपना वीडियोस बना सकते हो। ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ बोया का नाम है यहाँ पे। अच्छा, और एक चीज़ आपको बताने के लिए मैं भूल गया कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहला जो कवर का पहला फ्रंट फेसिंग जो कवर है उस पर आप देखिए कि यहाँ पे कुछ बारकोड दिया गया है। पहले यहाँ पे ये कवर था और ये कुछ दिख नहीं रहा था। स्क्रैच करने के बाद ये नंबर आएगा और ये बारकोड आएगा, इसको आपको स्कैन करना है
अपना स्कैनर से, अगर आपके पास स्कैनर है तो स्कैन करके वो वेबसाइट में जाके उसको कंफर्म कर सकते हो कि ओरिजिनल है कि नहीं है। और ये करना ज़रूरी है क्योंकि आजकल मार्केट में बहुत सारा फॉल्स या डुप्लीकेट बोया का माइक आ चुका है, तो ये कंफर्म कीजिएगा। अगर ये कंफर्म हो जा रहा है तो वो ग्रीन टिक आ जाएगा, तो आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा। ओके, तो ये है बोया का माइक और इसको हम यहाँ से ओपन करते हैं। और ये वायर बहुत ही लंबा है, लगभग 18 से 20 फीट का होगा ही होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही लंबा है। जनरली इतना लंबा, देखिए यहाँ पे भी है, इतना लंबा वायर बहुत कम कंपनीज देती है। बोया का ये माइक में काफ़ी लंबा वायर है जो कि हमको यूज़ आएगा। तो इसका साउंड क्वालिटी कैसा है ये हम लोग टेस्ट करके देखते हैं, तो आप सुन सकोगे दोनों में कितना अंतर है। मेरे कैमरा का जो माइक्रोफोन और बोया का माइक में कितना अंतर है। और एक चीज़ है, यहाँ पे मैं बैटरी लगाना भूल गया, आप इसको निकाल के बैटरी कैसे लगाएंगे वो भी देखना है। तो यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे हम इसको ओपन कैसे करेंगे, यहाँ पे जस्ट इसको ट्विस्ट कीजिए, ओपन हो जाएगा। ज़्यादा जोर लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये कवर है, जस्ट ये कवर को आपको जस्ट ऐसे घुमाना है और ये निकल जाएगा ऐसे, और ऐसे घुमाते ही आपको दिखेगा ये स्पेस, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको कैसे पता चलेगा किस तरफ से इंसर्ट करना है। यहाँ पे दिया गया है प्लस, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे प्लस दिया गया है और यहाँ पे भी प्लस का साइन है और इधर माइनस का, प्लस एंड माइनस। तो इसी से आपको पता चल जाएगा कि प्लस ऊपर रहेगा और माइनस नीचे, ठीक है। तो ऐसे इंसर्ट कर लीजिएगा, ओके। फिर इसको बंद कर दीजिए, बंद हो गया। यहाँ पे भी एक क्लिप दिया है जिससे कि आप अपने कमर के बेल्ट में लगा सकते हो और बेफिक्र होके साउंड रिकॉर्ड कर सकते हो। तो बस इतना ही। नेक्स्ट मैं अपना वॉइस रिकॉर्डिंग करता हूँ और आपको सुनाता हूँ क्या डिफरेंस है, ओके। तो अभी फ़िलहाल मैं बोया के माइक से बात कर रहा हूँ और आपको क्लियरली डिफरेंस पता चल जाएगा कि पहले जो आवाज़ था वो मैं कैमरा का इनबिल्ट माइक से बात कर रहा था और अभी फ़िलहाल मैं बोया के माइक से बात कर रहा हूँ। और अभी मैं इस माइक को अपने लैपटॉप में लगा के रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। हालांकि इसमें अगर आप सॉफ्टवेयर डालते हो तो और ज़्यादा फाइन ट्यून कर सकते हो अपना वॉइस को, बट ओवरऑल इसका जो वॉइस क्लैरिटी है काफ़ी अच्छा है। और ये आप लैपटॉप में लगा सकते हो, अपना DSLR में लगा सकते हो और अपना स्मार्टफोन में भी लगा सकते हो। मगर एक बात है, आपको बोलना चाहता हूँ कि अगर आप स्मार्टफोन में लगा के वीडियो बना रहे हो तो उसके लिए एक ऐप आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, उसका नाम है ओपन कैमरा, तभी जाके आपका ये वॉइस आएगा, अदरवाइज ये नहीं होगा। और आपको ये माइक्रोफोन कैसा लगा प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए और बताइए अगर आप ये इसको परचेज करना चाहते हो कि नहीं। अगर करना चाहते हो तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसका लिंक में जाके आप उसको परचेज कर सकते हो। सो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक बटन पे हिट कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल बटन के साथ। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, बाय बाय एंड टेक केयर।